मैं जस्ट अभी अपने कॉलेज से आया, मैंने देखा कि मेरे प्रेप लैडर वर्जन एक्स के नोट्स आ चुके हैं एंड ये अभी तक के बेस्ट नोट्स होने वाले, तो उन्हें जल्दी से अनबॉक्स करते हैं। इसमें फर्स्ट टू फोर्थ ईयर सबके नोट्स एंड पहले तो उनका कवर देखो क्या इनोवेटिव एंड अट्रैक्टिव कवर है एंड पेजेस की क्वालिटी भी काफी बढ़िया एंड ये सिर्फ नोट्स नहीं बल्कि पर्सनल वर्कबुक है फॉर एक्टिव लर्निंग, ताकि काफी टाइम तक चीजें याद रहे। जैसे ये हमारे ऑप्थेल्मोलॉजी के नोट्स एंड में देख पा रहा हूँ कि सारी चीजें बुलेट पॉइंट्स में दे रखी है एंड काफी कंसाइज मैनर में है, तो याद करने की टेंशन और कॉन्सेप्ट समझने की टेंशन खत्म। और इन नोट्स में चीजों को सिंपल बनाने के लिए फ्लो चार्ट्स और माइंड मैप्स बना रखे हैं, इससे चीजें ज्यादा आसानी से याद रहने वाली और रिविजन में भी आसानी होगी। ऑल्सो ये सारे नोट्स एरर फ्री है, इनमें कोई मिस्टेक नहीं है, तो पढ़ते वक्त कोई डाउट नहीं आएगा एंड ऑल्सो इसमें तुम्हें हाई क्वालिटी इलस्ट्रेशन देखने को मिलेगी। तो मेरे प्रेप लैडर वर्जन एक्स के नोट्स तो आ चुके हैं एंड अपने भी जल्दी से मंगाओ, प्री बुकिंग लाइव है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।